Students, so welcome to my channel Academy Vela. I am Astos and let's begin today's class. So आज की जो वीडियो है उसमें हम क्लास 9 की पोइट्री सेक्शन का जो चैप्टर 3 है जिसका नाम है ब्लो ब्लो द विंटर विंड है ना, ब्लो ब्लो द विंटर विंड, इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे इस वीडियो में। और उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को, इस चैप्टर को अच्छे से नहीं ढंग से देखा है, अगर समझा नहीं है, तो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इसका जो क्वेश्चन है पहला वह है कि वाई डज द पोएट आस्क द विंड टू ब्लो, मतलब पोएट ने इस चैप्टर में, इस पोएम में ऐसा क्यों कहा है विंड को कि तुम बहो, है ना, यानी कि तुम ब्लो करो, यानी कि हवा को क्यों कहा है कि तुम फ्लो करो, है ना। तो व्हाट इज द रीज़न? So the reason is the poet asks the wind to blow because he wants to tell that nature is not as cruel as man. तो ऐसा इसलिए कवि ने कहा है कि हवाओं को बहने के लिए, कि वो बताना चाहता है कि जो हवाएं हैं ना, या फिर जो नेचर है, इज़ नॉट एज क्रूएल एज मैन। जितना इंसान क्रूएल है, जितना निर्दयी है, उतना हमारी प्रकृति जो है उतनी क्रूएल नहीं है। ये कंपैरिजन दिखाने के लिए ऐसा पोएट कहता है, ठीक है। मैन्स इनग्रेटिट्यूड इज मोर पेनफुल देन द कोल्ड विंटर विंड। देखिए, एक वर्ड अच्छे से समझ लीजिएगा आप, क्योंकि ये आपको आगे भी दिक्कत करेगा और इस चैप्टर में इसका बहुत यूज़ हुआ है। जैसे कि बता दूँ, उसका मतलब जो है, जो वर्ड जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो है, देखिए यहाँ तो इनग्रेटिट्यूड लिखा है और ग्रेटिट्यूड, दोनों का मैं पहले मतलब बताता हूँ। ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है कि अगर आपने कुछ अच्छा कार्य करा तो आपको उसके एवज में दूसरे लोग थैंक्स कहते हैं, है ना। आपको एक तरीके से उसकी होती है ना, तवज्जो दी जाती है, आपको रिस्पेक्ट दिया जाता है। सो दिस इज़ कॉल्ड ग्रेटिट्यूड, यानी कि आपको ग्रेटिट्यूड पे किया जा रहा है। और अगर इनग्रेटिट्यूड, यानी कि आपने कोई कार्य किया लेकिन उसकी सराहना ना करके आपकी अवहेलना की जा रही है, आपकी बुराई की जा रही है, या फिर आपको मतलब तवज्जो नहीं दिया जा रहा है, तो दैट इज़ नोन एज इनग्रेटिट्यूड, ठीक है ना। तो हिंदी में जो एग्जैक्ट वर्ड होता है ग्रेटिट्यूड का, वो होता है कृतज्ञ, है ना। मैं आपका कृतज्ञ हूँ, है ना, यानी कि आपने बहुत अच्छा कार्य किया, मैं आपका आभारी हूँ। सो दैट इज़ नोन एज ग्रेटिट्यूड। और उसका जस्ट अपोजिट होता है इनग्रेटिट्यूड। तो यहाँ पे जो बात की गई है ना, आप समझ पा रहे होंगे अब कि मैन्स इनग्रेटिट्यूड इज़ मोर पेनफुल, यानी कि इंसानों के अंदर जो इनग्रेटिट्यूड वाली फीलिंग होती है ना, जो कि दूसरों की सराहना नहीं करते हैं, है ना। तो ये जो इनग्रेटिट्यूड है ना, वो ज़्यादा पेनफुल होता है देन द कोल्ड विंटर विंड। किससे? जो सर्द ऋतु की जो ठंड हवाएं होती हैं, उनसे ज़्यादा पेनफुल होता है क्या? इंसानों का इनग्रेटिट्यूड पे करना किसी के लिए। तो शायद आप अच्छे सब समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि वाई डज द पोएट कॉल द विंटर विंड नॉट सो अनकाइंड एज मैंस इनग्रेटिट्यूड। फिर से देखिए, मैंने बोला था इस पोएम में हर जगह यही यूज़ किया गया इस वर्ड को। तो फिर से पूछा जा रहा है कि वाई डज द पोएट कॉल द विंटर विंड, है ना, नॉट सो अनकाइंड, यानी कि उतना अनकाइंड, यानी कि काइंड मतलब होता है दयालुपन दिखाना, और अनकाइंड मतलब निर्दयता, है, निर्दयीपन दिखाना, एक तरीके से कह सकते हैं। तो ऐसा पोएट जो है इस पोएम में विंटर विंड को उतना अनकाइंड नहीं मानता है जितना इंसानों की इनग्रेटिट्यूड को मानता है। ऐसा क्यों? सो आंसर इज कि नेचर कैन नॉट बी वेरी अनकाइंड एंड क्रूएल, बट ऑन द अदर हैंड मैन बिकम्स मोर पेनफुल व्हेन ही टर्न्स अनग्रेटफुल। फिर से अनग्रेटफुल का मतलब ही आप यही समझ लीजिए कि इनग्रेटिट्यूड पे करना। अनग्रेटफुल मतलब आपका आभारी नहीं है कोई इंसान, तो एक तरीके से वो आपके लिए अनग्रेटफुल है। तो कहा जा रहा है पोएम में, ऐसा इसलिए बोला गया है कि नेचर जो है ना, वो उतना अनकाइंड और क्रूएल, निर्दयी नहीं होता है, बट ऑन द अदर हैंड, लेकिन दूसरे हाथ पे आप ये कह सकते हैं, मतलब दूसरे लहजों में ये बोल सकते हैं, दूसरे शब्दों में, कि जो मैन है, इंसान है, वह जो है ज़्यादा पेनफुल होता है जब वह अनग्रेटफुल हो जाता है किसी को लेके, या फिर किसी को लेके इनग्रेटिट्यूड पे करता है, तो वो ज़्यादा पेनफुल हो जाता है, ठीक है। सो द पोएट कॉल विंड नॉट सो अनकाइंड एज मैन इज इनग्रेटिट्यूड, ठीक है। तो इसीलिए ऐसा पोएट ने कहा है। चलिए आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। वॉट मेक्स द पोएट से दाई टूथ इज नॉट सो कीन। ऐसा पोएट ने क्यों कहा, क्या रीज़न था कि ऐसा पोएट ने कहा? अब आंसर जान लेते हैं कि द बाइटिंग विंटर विंड डज नॉट हर्ट द पोएट
एज डज द मैन्स इनग्रेटिट्यूड। फिर से वही बात आ रही है, बार बार ये चीज़ आएगी, इसी चीज़ को दर्शाया गया है, इसका मेन फोकस है ये पोएम का कि जितनी मतलब इंसानों की इनग्रेटिट्यूडनेस जो है लोगों को तकलीफ़ देती है, इंसानों को तकलीफ़ देती है, उससे ज़्यादा मतलब कंपेयर नहीं कर सकते किसी और चीज़ को। तो बार बार यही दिखाया जा रहा है कि यहाँ तक कि नेचर की जो प्राकृतिक जो भी चीज़ें हैं वो उतनी तकलीफ़ नहीं देती हैं जितनी लोगों की इनग्रेटिट्यूडनेस देती है। ठीक है, फिर यहाँ पे भी वही बोला गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन फिर से देखते हैं क्या है कि एक्सप्लेन द मूड ऑफ द पोएट व्हेन ही सेज हाय हो सिंग हाय हो अनटू द ग्रीन हॉली। तो उस समय पोएट का मूड कैसा था इसके बारे में आप बताइए जब उसने ये लाइन कही थी। तो द मूड ऑफ द पोएट है ना, द मूड ऑफ द पोएट व्हेन ही सेज दिस है ना इज ट्रेजिक, यानी कि बहुत ही उदास सा मन था उस समय पोएट का। एंड ही इज सो डिसअपॉइंटेड टू द इनग्रेटिट्यूड ऑफ द मैन दैट ही टेल्स इट। तो मतलब वह थोड़ा उदास था उस समय, क्यों? क्योंकि वो निराश था इस चीज़ को लेकर कि इन लोगों की जो इनग्रेटिट्यूडनेस है, इंसानों की जो इनग्रेटिट्यूडनेस है उससे वो हताहत हो चुका था, उसके बारे में वो सोच रहा था, इसी वजह से ऐसा उसने बोला था। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन क्या है कि एक्सप्लेन द यूज ऑफ द वर्ड वार्प है ना इन द सेकेंड स्टेंजा। इसका मतलब आपको बताना है। देखिए अगर मैं एक लाइन में आंसर लिखता तो इसका जो आंसर होगा वो सिंपल होता, फ्रीजिंग ऑफ वाटर, यानी कि पानी का बर्फ बन जाना कहलाता है वार्प, है ना। लेकिन अगर मैं अच्छे से इसको एक्सप्लेन करूँ तो आप समझ पा रहे होंगे। मैं बताता हूँ, जैसे कि ये जो वर्ड है वार्प, इट मीन्स टू पुट आउट ऑफ शेप विच डील्स विद द नेचर ऑफ कोल्ड। यानी कि आप अगर पानी को किसी शेप में रखते हैं बिकॉज ऑफ ठंडेपन, नेचर ऑफ कोल्ड, यानी कि ठंड की प्रवृत्ति के समक्ष अगर आप किसी चीज़ को रखते हैं, या फिर यूँ कहें कि जब कभी आप पानी को सर्द हवाओं के साथ एक्सपोज कर देते हैं, यानी कि सर्द हवाओं में छोड़ देते हैं, तो हो सकता है उस ठंडी के वजह से वो पानी जो है कोई आकार ले ले, कोई शेप ले ले, जिससे वह एक तरीके से कहेंगे उसको आप कि दैट इज़ फ्रीजिंग ऑफ वाटर, यानी कि पानी का जमना, किसी शेप में जम जाना, ये कहलाता है वार्प, है ना। दो द विंड वॉर्प्स द वाटर बट इट इज़ नॉट एज क्रूअल एज मैन्स इनग्रेटिट्यूड। ये भी बताया जा रहा है कि हालांकि हमें पता है कि जो विंड है, जो सर्द हवाएं होंगी, वो शायद हो सके तो पानी को अपने शेप में, अलग अलग शेप में वो ढाल सकती हैं, लेकिन वो उतनी क्रूर नहीं है, उतनी निर्दयी नहीं है जितना इंसानों का इनग्रेटिट्यूड हमें करता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाउ इज़ नेचर नॉट सो क्रूअल एज मैन। फिर से वही चीज़ है कि कैसे नेचर जो है, प्रकृति जो है, इंसानों से ज़्यादा क्रूअल नहीं है। क्यों? तो मैन नेचर इन द फॉर्म ऑफ विंटर बाइट्स बट इज़ नॉट, सॉरी यहाँ पे एक चीज़ आपको देखनी होगी, थोड़ी सी गलती हुई मेरी साइड से, कि मैन नहीं होगा। ठीक है, मैन यहाँ पे नहीं होगा, इट्स यहाँ पे आप हटा दीजिएगा, आपको आंसर स्टार्ट करना नेचर से, कि नेचर इन द फॉर्म ऑफ विंटर बाइट्स बट इज़ नॉट सो क्रूअल एज मैन। कहा जा रहा है कि नेचर जो है, मान लीजिए जो प्रकृति है, किस फॉर्म में देखा जा रहा है, अभी हम अज्यूम करके चल रहे हैं, हम मानते हैं कि जो विंटर है, विंटर क्या है, ये जो मौसम है, सर्द ऋतु, ये प्रकृति का एक पार्ट है। सो नेचर इन द फॉर्म ऑफ विंटर बाइट्स, बाइट्स मतलब काटता है, हमें काटता है इन द सेंस हमें थोड़ी सी तकलीफ देती है जो सर्द ऋतु है, बट इज़ नॉट सो क्रूअल एज मैन, लेकिन वो उतनी निर्दयी नहीं है जितना इंसान है। ये कंपेयर करके बताया जा रहा है कि इट्स स्टिंग्स आर लेस हर्टिंग देन द स्टिंग्स ऑफ मैन। स्टिंग मतलब होता है डंक मारना, है ना, जैसे चोट करना, जैसे स्कॉर्पियन जो बिच्छू होता है ना, वो स्टिंग मारता है ना। तो ऐसे ही कहा जा रहा है कि जो स्टिंग, यानी कि जो चोट करती है हमारी सर्द ऋतु, आर लेस हर्टिंग, वो ज़्यादा तकलीफदायी नहीं होती है, वो लेस हर्टिंग होती है, वो कम दुख देती है, देन द स्टिंग ऑफ मैन। किससे? इन कंपैरिजन टू इंसानों के द्वारा जो ढंग मारा जाता है बिकॉज ऑफ देयर इनग्रेटिट्यूडनेस, उससे कई गुना कम होती है। ठीक है, हैंस इट इज सेड दैट नेचर इज नॉट सो क्रूअल एज मैन। इसलिए ऐसा कहा गया है कि नेचर जो है ज़्यादा क्रूअल नहीं है इन कंपैरिजन टू मैन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आ गए। पहला क्वेश्चन इसमें है कि द स्पीकर्स ट्रेजिक मूड इज़ वेरी प्रोनाउंस इन द पोएम, इलेबोरेट। आपको स्पीकर यानी कि लेखक का जो ट्रेजिक, उदास मन है, उसको
अच्छे से पोएम में जो विस्तार रूप से बताया गया है आप एलोबरेट कीजिए। तो आंसर है कि इन द पोएम द स्पीकर्स ट्रेजिक मूड इज़ वेरी प्रोनाउंस। ये पूरी तरीके से अच्छे से व्याख्या किया गया है। चलिए उसको देख लेते हैं कि द स्पीकर इज़ डिसअपॉइंटेड टू द बिहेवियर ऑफ मैन इन द सोसाइटी। जो लोगों का समाज में व्यवहार है ना, उसको लेकर, वर्ताव जो है इंसानों का, आदमी का, वो उसको लेकर जो स्पीकर है, जो लेखक है, वो बहुत ज़्यादा निराश है ना, डिसअपॉइंटेड है। द मैन इन द सोसाइटी इज सो क्रूएल दैट ही कैन डू एनीथिंग फॉर हिज बेनिफिट। उसको ये पता चला है, लेखक को, कि जो इंसान है ना समाज में, वो इतने निर्दयी हैं, वह अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ही कैन डू एनीथिंग फॉर देयर बेनिफिट। अपने बेनिफिट से, अपने फ़ायदे के लिए इंसान कुछ भी कर सकते हैं। इस चीज़ को लेकर जो लेखक है वो बहुत ही निराश है। देयर इज़ नो वैल्यू ऑफ रिलेशनशिप ऑन अकाउंट ऑफ लॉस, है ना। कहा जा रहा है कि कोई महत्व नहीं है किसका, रिलेशनशिप, किसके, यानी कि किसी का संबंध स्थापित करना किसी के साथ, उसका कोई महत्व ही नहीं है। ऑन अकाउंट ऑफ लॉस एंड दिस बेनिफिट ऑफ ए मैन कैन डैमेज एनी काइंड ऑफ रिलेशनशिप। यही बोला जा रहा है कि आजकल के समाज में ना जो संबंध है लोगों के बीच में, उसका कोई महत्व नहीं है आजकल। और लोग, इंसान जो हैं, अपने बेनिफिट के लिए किसी टाइप के रिलेशनशिप को तोड़ने के लिए राज़ी हो जाते हैं। क्योंकि उनका अगर भलाई दिख रहा होगा किसी चीज़ में, तो वो अगर रिलेशनशिप तोड़ दे तो उनका भला हो रहा है तो भाई तोड़ देंगे वो। तो ये समाज में ये बुराइयों को देखकर जो लेखक है वो थोड़ा डिसअपॉइंटेड है। चलिए आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। व्हाट डज द पोइट मीन टू से मोस्ट फ्रेंडशिप इज फाइनिंग मोस्ट लविंग मेयर फॉली, एक्सप्लेन। तो इसका मतलब बताना है आपको, है ना। पोइट क्या कहना चाहता है, एक्सप्लेन कीजिए। तो द पोइट मीन्स टू से दैट, पोइट ये कहना चाहता है कि फ्रेंडशिप इन द वर्ल्ड इज जस्ट ए शो। वो कहना चाहता है कि जो संसार में फ्रेंडशिप है ना, जो दोस्ती है ना, वो एक तरीके के शो है ना, एक प्रदर्शनी है। क्या है? ट्रू फ्रेंड्स आर फ्यू एंड फार बिटवीन। बोला जा रहा है कि जो सच्चे मित्र होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं और बहुत दूर होते हैं एक दूसरे से। सोविंग लव इज जस्ट फुलिशनेस। उसने बस छोटे में आंसर को समराइज करना चाहा है पोइट ने कि सोविंग लव इज जस्ट फुलिशनेस, यानी कि झूठ मूठ का प्यार दिखाना क्या है, एक मूर्खता है। क्योंकि जो सच्ची दोस्ती है, यारी है, रिलेशनशिप है, वो बहुत कम देखने को मिलती हैं और बहुत रेयर होती हैं। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं कि वाई एंड हाउ इज द सेवियर विंटर काइंडर देन एन अनग्रेटफुल पर्सन। देखिए ध्यान से समझिएगा, क्यों और कैसे जो सेवियर विंटर है ना, सेवियर विंटर यानी कि जो बहुत कड़ाके की ठंड होती है। सेवियर मतलब देखिए दो चीज़ें होती हैं, सेवियर और माइल्ड। जैसे कहते हैं ना, किसी को बीमारी हुई है, वो माइल्ड है तो यानी कि उसको छोटे मोटे रोग हुए हैं, और सेवियर पेन है, सेवियर इंजरी है, यानी कि बहुत ज़्यादा उसको चोट लगी है। सेवियर मतलब ज़्यादा मात्रा में। तो कहा जा रहा है कि व्हेन एंड हाउ इज़ द सेवियर विंटर काइंडर देन एन अनग्रेटफुल पर्सन। कहा जा रहा है फिर से वही चीज़ जो बार बार दोहराई जा रही है, बार बार उस क्वेश्चन आ रहा है वो, कि जो सर्द ऋतु है, जो कड़ाके की सर्द ऋतु है, वह कैसे और क्यों अनग्रेटफुल पर्सन, यानी कि जो लोग इनग्रेटिट्यूड पे करते हैं उन लोगों से, है ना, कैसे ज़्यादा दयालु है, काइंडर है, काइंड एंड दयालुपन, है ना, कि ऐसे अच्छा है एक तरीके से कह लीजिए। तो आंसर इज सेवियर विंटर इज ऑल्सो क्रूएल एंड पेनफुल बट इट्स क्रूएलिटी डज लुक टू अस। यानी कि जो सेवियर विंटर है, यानी कि जो कड़ाके की ठंड है ना, जो नेचर का एक पार्ट है, वह भी हमारे लिए क्रूएल है, हमारे लिए पेनफुल है। क्योंकि भाई जब वो ठंड हमें लगती है तो हम ऑब्वियसली थोड़ी मतलब हमें मतलब दर्द होता है, कहीं आपको पेन होगा, फिर आपको कहीं मतलब आपका ढाढ़स टूटेगा, आप हार जाओगे अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं है तो, ठीक है। लेकिन इट डज लुक टू अस, लेकिन वो हमारी थोड़ी ख्याल भी रखता है। कैसे? इट कम्स ऑन इट्स टाइम एंड गोज़ बैक ऑल्सो ऑन टाइम। क्योंकि ऐसा ये तो नहीं है ना कि ये हमेशा हमारे साथ रहे। ये जो सर्द ऋतु है, ये जो कड़ाके की ठंड जो हमें तकलीफ़ देती है, वो हमारे साथ हमेशा तो नहीं रहने वाला ना। वह टाइम पर आता है और अपने टाइम पे चला जाता है। तो इस तरीके से ये कहा जा रहा है इट लुक टू अस, ये हम पर मतलब थोड़ा सा मेहरबान है कह लीजिए, है ना। इट डज नॉट चेंज इट्स नेचर। और हाँ, ये अपनी जो प्रवृत्ति है, अपना जो स्वभाव है, नेचर है, वो अपना चेंज नहीं करता। वो हमेशा हर साल आएगा और ऐसे ही तकलीफ देके जाएगा। उसका लिमिटेड है भाई, है ना। लेकिन द विंटर और क्या कहा जा रहा है कि द विंटर स्काई एंड कोल्ड विंटर ब्लोइंग इन इट आर दो चिली
बट नॉट बाइटिंग एज एन अनग्रेटफुल पर्सन। फिर से वही बात बोली जा रही है कि जो विंटर में, सर्द ऋतु में, जो आसमान में और जो मतलब कोल्ड विंटर हवाएं जो चलती हैं, सर्द ऋतु में जो हवाएं चलती हैं वो चिली तो होती हैं, यानी कि तकलीफ़दायक तो होती हैं, बट वो उतनी ज़्यादा हमें नहीं काटने को दौड़ती हैं जितना इंसान जो अनग्रेटफुल पर्सन हमारे लिए मतलब नुकसानदेह होता है। तो फिर से वो कंपैरिजन किया गया है। अब आगे बताया जाएगा इंसानों के बारे में। बट ऑन द अदर हैंड अनग्रेटफुल पर्सन शोज हिज नेचर, ए फ्रेंड कैन इजली हार्म टू अदर फॉर फ्यू बेनिफिट्स, है ना। तो वही बोला जा रहा है कि दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं, जो इंसान होते हैं, जो अनग्रेटफुल पर्सन होते हैं, जो कि इनग्रेटिट्यूड पे करते हैं, वो अपने नेचर से ऐसे होते हैं कि दूसरे दोस्तों को अपने फ़ायदे के लिए नुकसान भी पहुंचा सकते हैं, जो कि हमने पहले भी पढ़ रखा है कि वो एक दूसरे का रिलेशनशिप जो है तोड़ सकते हैं बिकॉज ऑफ देयर बेनिफिट्स। तो वही चीज़ रिपीट की जा रही है। मैं बार बार बताता हूँ, एक बात आपको मेंशन कर रहा हूँ कि आप ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल डिट्टो यही लाइंस लिखें अपने एग्ज़ाम में आंसर के लिए। बस मैं एक ओवरव्यू देता हूँ ताकि आप उससे क्लियर हो जाए और अपने सेंटेंसेस में यूज़ करें उसको, ठीक है। और उसके लिए आपको ज़रूर वर्ड मीनिंग्स हमेशा याद करते रहना चाहिए, अच्छे वर्ड्स यूज़ करें ताकि आप सेंटेंस में पिरो सकें, ठीक है। आगे बताता हूँ कि हैंस वी कैन सी दैट सेवियर विंटर हर्ट us physically but the deeds of an ungrateful man hurts mentally। तो ये कहा जा रहा है, लाइन अच्छी है, कहीं इसमें कहा जा रहा है इसलिए, है ना, वी कैन से हम ये कह सकते हैं कि जो कड़ाके की ठंड होती है वो हमें फिजिकली तकलीफ देती है, ठीक है ना, और वो समय पे आती है, समय पे चली जाती है। लेकिन जो तकलीफ़ हमें अनग्रेटफुल मैन देता है वो मैनुअली होता है, मेंटली होता है। हमें मानसिक तौर पे हमें बीमार करता है, वो हमें मानसिक तौर पे डिस्टर्ब करता है ना। और वो इंसान के साथ हमेशा रहता है। वो तो भाई जो इंसान अनग्रेटफुल पर्सन एक बार हो गया तो वो वैसे ही रहेगा ना, जब तक अपने आप को चेंज ना करे। तो ये तो विंटर सीजन जैसा है नहीं कि आएगा चला गया। तो इसीलिए ये कंपैरिजन यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं कि डिस्क्राइब हाउ द पोएट हैज़ कन्वेड द फीलिंग ऑफ एन एफ्लिक्टेड मैन, है ना। तो आपको इसमें दिखाना है। तो अफ्लिक्टेड का मतलब आपको बता दूं एक चीज़ कि अफ्लिक्टेड का मतलब होता है त्रस्त, यानी कि किसी चीज़ से पीड़ित होना। तो इस कविता में पूछा गया है कि आप बताइए कि पोएट ने कैसे, है ना, जो एक पीड़ित इंसान है उसकी भावनाओं को कन्वे किया है, दर्शाया है इस पोएम में। तो आंसर है कि द पोएट हैज़ कन्वेड द फीलिंग ऑफ एन अफ्लिक्टेड मैन इन एन एक्सप्रेसिव मूड। वो उसने एक्सप्रेसिव मूड में दर्शाया है, बहुत उत्तेजित होकर सब चीज़ें बयां करी हैं। ही इज़ गिवन अ रियल पिक्चर ऑफ ह्यूमन नेचर। उसने इंसानों की जो रियल प्रवृत्ति होती है, जो सच्ची वर्ताव होते हैं, सच्चा बिहेवियर होता है लोगों का, जो स्वभाव होता है, ह्यूमन नेचर, उसको दर्शाया, उसका रियल पिक्चर हमारे सामने लेकर आया है पोएट ने। व्हेन समवन लव्स ब्लाइंडली विथ एनीवन ही मस्ट बी डिसीव्ड। डिसीव्ड का मतलब होता है धोखा पाना या फिर धोखा देना। तो वही कहा जा रहा है कि जब कभी कोई इंसान किसी दूसरे पे ब्लाइंडली लव करता है, यानी कि आंख मूंद कर उसको प्यार किए जाता है, उस पर ट्रस्ट करता है, तो वो ज़रूर धोखा खाएगा, क्योंकि उसको सब कुछ देख समझ के करना चाहिए जो भी करना है। फेथ हैज़ ए लिमिट, क्योंकि ऐसा माना गया है कि जो फेथ है, जो वफादारी है, जो विश्वास जो है उसका एक लिमिट होता है ना। मोर फेथ मीन्स मोर पेन। अगर आप ज़्यादा किसी पे विश्वास कर रहे हैं तो किसी ना किसी मायने में वो आपको दर्द भी देगा, आपके लिए पेनफुल भी होगा, आपको समझ नहीं आ रहा लेकिन बाद में पता चलेगा। एंड नो फेथ मीन्स नो पेन। अगर आप फेथ नहीं रखते हैं तो आपको कोई पेन भी नहीं होगा। इनग्रेटिट्यूडनेस ऑफ ए मैन मेक्स अस थिंक दैट ऑल आर द सेम। और अगर ये जो इनग्रेटिट्यूडनेस है किसी इंसान का, ये हमें फील कराता है कि सारे लोग एक जैसे हैं। जो इस संसार में लोग हैं वो ज़्यादातर इनग्रेटिट्यूडनेस ही फील करते हैं और पे करते हैं किसी को, है ना। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या है कि समराइज दिस पोएम इन अबाउट 100 वर्ड्स। अब आपको पोएम को समराइज करना है। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन, इसको अच्छे से समझ लेते हैं। और ये पूरा चैप्टर का निचोड़ भी है ना। अगर आपने पढ़ाई नहीं करी है, अगर मतलब अभी तक थोड़ा भी डाउट रहा होगा, इसमें क्लियर हो जाएगा। चलिए देखते हैं। आंसर है कि दिस पोएम इज टेकन फ्रॉम विलियम शेक्सपियर्स फेमस प्ले एज यू लाइक इट। ये जो शेक्सपियर का, है ना, जो फेमस नाटक था एज यू लाइक इट, उससे ये पोएम लिया गया है ना। ब्लो ब्लो दो विंटर विंड। इट इज़ अ सॉन्ग संग बाई अमीन्स हु हैज़ गॉन विथ ड्यूक फ्रेडरिक्स एल्डर ब्रदर इन अ फॉरेस्ट। ये एक मतलब एक तरह से गाने के रूप में पेश किया गया है अमीन्स के द्वारा, जो वन ऑफ द लॉर्ड्स होते थे, उस समय भगवान होते थे कोर्ट में। इन द सेंस कि ये राजा महाराजा टाइम का कहानी है, उस समय की कहानियों को ये यहाँ पे बताया गया है। और वो अमीन्स के द्वारा गाया गया है
हु हैज़ गॉन विथ ड्यूक फ्रेडरिक नाम का कोई था वहाँ पे राजा, उसके बड़े भाई के साथ जंगल में जब वो गए थे तब ये बात गाना गाया गया है. और इन दिस सॉन्ग Amins asked the winter wind to blow hard because its hardness and painfulness is not more painful than of ingratitude. देखिए ये पोएम इसलिए गाया गया था ताकि ये बताया जाए कि इन ओवरऑल जो लोग होते हैं ना, है ना, जो आपके आसपास के लोग होते हैं जो ज़्यादा आपके लिए इनग्रेटिट्यूड पे करते हैं, आपके लिए कृतज्ञ नहीं होते हैं, है ना, तो उनमें कृतज्ञता का अभाव होता है, वो लोग ज़्यादा कष्टदायी होते हैं इन कंपैरिजन टू ये हमारा जो नेचर है, हमारी जो प्रकृति की अलग अलग मौसम हैं वो उतने दुखदाई नहीं होते हैं जितने लोगों की इनग्रेटिट्यूडनेस होती है. तो इसी चीज़ को दर्शाने के लिए वो लोग जो हैं अमीन्स जो हैं वो साथ में गए हैं फ्रेडरिक्स के एल्डर ब्रदर के साथ जंगल में, ताकि वो इसको प्रैक्टिकली दिखा पाएँ सारी चीज़ें. तो इसीलिए वो इस सॉन्ग में बोलते हैं सर्द हवाओं को कि वो ज़ोर ज़ोर से बहे, ताकि इसकी जो हार्डनेस है, इसकी जो पेनफुलनेस है, इसकी दर्द जो हमें लगती है, हमें दर्द होता है, दुखता है, जो पानी जो सर्द हवाओं की वजह से पूरे हड्डियाँ काँप उठती हैं, तो वो पेन को दर्शाया जाए और दिखाया जाए लोगों को कि भाई वो ज़्यादा पेनफुल नहीं है जितना पेनफुल इनग्रेटिट्यूड है इंसानों का. दिस स्टोरी इज sung टू डिस्ट्रैक्ट द ओल्ड ड्यूक्स माइंड फ्रॉम हिज बैडली डिस्कम्फर्ट्स एंड टू चीयर हिम अप इन हिज मिसफॉर्चून. ये जो स्टोरी है ना, ये ओल्ड ड्यूक के दिमाग को, मतलब वो जो ड्यूक फ्रेडरिक्स था ना जिसका बड़ा भाई गया था, उसके दिमाग के कहते हैं उसको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, है ना, पथ भ्रमित करने के लिए ऐसा किया गया है, गाया गया है, ताकि वह डिस्कम्फर्ट, है ना, जो अपना आरामदेह ज़िंदगी जी रहा था उससे दूर होकर ये फील कर पाए कि कैसी अलग जो दूसरी दुनिया है ना, जहाँ पे लोग रह रहे हैं वहाँ पे उनको कितना कष्ट हो रहा है, वो सारी चीज़ सहन कर पाए, समझ पाए. इसके लिए ये गीत गाया गया है, टू चीयर हिम अप इन हिज मिसफॉर्चून. फॉर्चून मतलब भाग्य होता है और मिस फॉर्चून मतलब दुर्भाग्य, क्योंकि वो दुर्भाग्य से जंगल में गया है तो वहाँ पे ऐसी चीज़ें उसको मिल रही है ना. अब आगे देखते हैं क्या है कि द कोल्ड विंटर विंड इज़ पेनफुल नो डाउट बट एन अनग्रेटफुल मैन इज़ मोर पेनफुल. वही बोला जा रहा है कि जो कोल्ड विंटर विंड होती है वो दर्ददायी तो होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बट एन अनग्रेटफुल मैन इज़ मोर पेनफुल, वो ज़्यादा दुखदायी होता है अनग्रेटफुल मैन जो होता है. द कोल्ड विंटर विंड डज नॉट स्टिंग सो एक्यूटली एज एन अनग्रेटफुल मैन डज. ये चीज़ भी बताई गई है, जो कोल्ड विंटर विंड होती है ना, वो ज़्यादा नहीं डसती है जितना अनग्रेटफुल मैन डसता है. ठीक है. He wants to tell that the life in the forest among green trees is much better than the life in the gourd. ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा आपको समझ में आएगी और अच्छे से पोएम भी क्लियर हो जाएगा. बताया जा रहा है कि he wants to tell that, अमीन्स जो हैं वो बोलना चाहते हैं कि जो लाइफ है फॉरेस्ट में इन हरे भरे पेड़ों के बीच में ना, वो ज़्यादा अच्छा है इन कंपेरिजन टू द कोर्ट. जो कोर्ट में हम लोग रहते हैं, राजा महाराजा, वहाँ पे जो लोग रहते हैं ना, वो लोग जो हैं इनग्रेटिट्यूड पे कर रहे हैं आपको, तो वो चीज़ें जो हैं वो आपको ज़्यादा डसेंगी इन कंपैरिजन टू जो हम अभी जंगल में घूम रहे हैं, जो कि ठंड हमें हवाएं लग रही हैं, वो उतना नहीं डस रही हैं जितना वहाँ के कोर्ट के लोग आपको डसेंगे. तो इसीलिए ये बोला जा रहा है कि फॉरेस्ट जो ग्रीन ट्रीज़ के बीच जो लाइफ है ना, वो ज़्यादा बेटर है इन कंपेरिजन टू द लाइफ इन द कोर्ट. तो इस तरीके से इसके क्वेश्चंस मैंने आपको कवर करा दिए हैं. आशा करता हूँ आपको समझ में आए होंगे. अगर फिर भी कोई क्वेरी रहती है मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के पूछें, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ. थैंक यू सो मच.